व्हाट इज द नेचर ऑफ थॉट? विचार की प्रकृति क्या है? हमारे मन में जो विचार आते हैं उसकी प्रकृति आखिर है क्या? अब अगर इसे मैं उदाहरण देकर कहूँ तो एक नीले आसमान में बहुत से बादल मौजूद हैं, काले बादल जो नीले आसमान को ढक रहे हैं। भले ही वो काले बादल नीले आसमान को ढक दे, पर वो नीले आसमान तो हमेशा मौजूद होगा ना। यहाँ पर वो नीला आसमान आपकी आत्मा है और वो काले बादल आपके विचार हैं। भले वो विचार कितने ही घोर अंधकार में क्यों ना हो, वो कभी आपकी आत्मा को ढक नहीं सकते।